वालेकुम दोस्तों। तो कैसे हैं आप सब लोग? मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, जहाँ कहीं भी होंगे खुश होंगे, आबाद होंगे। और आज का व्लॉग हम शुरू करते हैं। ये देखें, ये हमारा टाइगर है, ये हमारी चिट्टू है, ये जुब्बो है, ये इनकी गैंग है। वो पल्ली साइड पे आज तो मलाइका बहुत दूर चली गई है और इन नशाइयों ने चाय की पत्ती का इस्तेमाल बहुत ज्यादा कर लिया है। ये देखें। हाँ जी, आप फरमाएं। हाँ जी बक्को, आज तो अक्को कहाँ चली? हाँ ये अक्को है। हाँ अक्को, क्या बात? क्या नहीं आना था? मैंने नहीं, मैं आया हूँ, उन्होंने मुझसे झड़पें शुरू कर दी है, वही झगड़ा शुरू कर दी है। यार आप लोगों के साथ क्या मसला है? क्या है? हाँ क्या बात है? क्या हूँ यार, अल्लाह दा ना ही वे माई में उठ के आना तो तोड़ना शुरू थी वे ना बे, तो मेरे को कोई काम कह नहीं ना। मेरी तो सुनो चाह क्या मैं यूं करा कां देखे चेक करें। मैं थोड़ी बहुत कुछ बात करूं ना करूंगी, मेरे से लड़ पड़ती है। एक जी है, इनसे लिफ्ट करानी पड़ती है। टाइगर इधर देखो, टाइगर एक चार भी बढ़िया, उसके नीचे घुस जाते हैं। चलते हैं, ये हमारे परदेसी हैं, परदेसी के पास चलते हैं, वो परदेसी दिखाते हैं। हेलो परदेसी कैसे हो? अक्को को तो खाने का ही काम है, बक्को भी साथ खाती रहती है, चिट्टो थोड़ा बहुत खा के हट जाती है माशाल्लाह। और ये टाइगर ये पत्ती में मुस्तकिल लगे हुए हैं, पत्ती खा रहे हैं। और हीर रांझा आ गई। मलाइका मैम कैसी हो? टाइगर, ये मलाइका, ये आपको पता है अक्को और बक्को भी मसरूफ हो गई है खाने पीने में। और ये परदेसी हैं, ये कालू और बंटी कैसे हो? ठीक हो? आज जुब्बो का बीपी लो हो रहा है, ये जुब्बो बैठी है खा पी के, पता नहीं कि अंडा यहीं ना दे दे, मुझे लग रहा है। और ये है हमारे प्यारे पैरेट्स। हेलो पैरेट्स, हेलो कैसे हो आप? देखो मरे बैठे हैं दाना पानी खा के। ये बहुत मजा आता है जी इनके पास, जब हम आते हैं तो इनके साथ बातें करते हैं, बहुत अच्छा लगता है। ये टाइगर के साथ इसकी पूरी गैंग खड़ी है। मलाइका मैम आज बहुत दूर है और हीर रांझा भी अपना दाना पानी खा रहे हैं। अब जरा अक्को के पास चलते हैं। हाँ अक्को, व्हाट प्रॉब्लम हैव यू? नो प्रॉब्लम, ओके। देखे जी, इंग्लिश भी इनको आती है। मैंने कहा व्हाट प्रॉब्लम हैव यू, कहती नो प्रॉब्लम। बक्को आपका कोई है तो बताए। ये देखें, अब मुर्गियों को पानी है और ये अक्को के काम चेक करें आप। मुर्गियों को पानी को नहीं छोड़ती, तो अपना टब भरा हुआ है, उससे प्यास नहीं बुझती आप लोग। उन्होंने पैरेट के लिए लोटकियां लगाई थी। आज ये पैरेट देखते हैं, लोटकियां अंदर जाते हैं। हाँ जी, ओए आप आ गए हो? कहाँ गए थे? मैं तो आपको बड़ा वेट किया भाई। दोस्तों साद अब्दुल्ला भी आ गया, मैंने तो वेट किया लेकिन ये कहीं चला गया था, अब ये आ गया। ये लोटकियों का बताओ, ये लोटकियां ये तो सही लगी, और टेढ़ी कौन सी टेढ़ी? इसके ऊपर मेरे ख्याल से कोई चीज आती है। अच्छा हाँ। खुमरों के लिए भी कोई चीज होनी चाहिए यार। खुमरों के लिए छोटी छोटी टोकरियां लगाएंगे। और ये परदेसी आज क्यों चुप बैठे? परदेसी भाई निकाले नहीं, देखो निकालो। कालू और बंटी जो है ना, वो अब इजी होके बैठे हैं। अब्दुल्ला के परदेसी नीचे छोड़ के ख्याल से पकड़ा करो, काटे भी कर देते हैं तो ख्याल करो यार, कहीं अब भी ना जाए यार। चलो, ये है जी हमारे परदेसी, बहुत प्यारे परदेसी। दाना पानी खाओ, शाबाश। वाओ, मॉर्निंग वॉक हो रही है जिनकी। पहले खा पी लो यार, खा लो। साल किधर गए थे यार? मैं गया हूँ, संडे आज तो निकलने का टाइम है। आओ आपके रिश्तेदारों को मिलाता हूँ, आपके रिश्तेदारों को। ओए आज भी ये साथ के रिश्तेदार आ गए हैं, अक्को और बक्को। हमारे रिश्तेदार पता कौन से हैं? हमारे रिश्तेदार है ये शरीफ से। ये देखो हीर रांझा, ये हमारे रिश्तेदार है। और
मलाइका मैम तो वैसे मॉडलिंग करती है। इसकी मॉडलिंग चेक करें, मॉडलिंग चेक करें, बाकियों से देखें, ये इसकी मॉडलिंग चेक करें। वाह मलाइका मैम प्लीज। और ये चिट्टो आ गई है जी, चिट्टो बहुत खूबसूरत है। अक्को और बक्को इसकी पूरी गैंग। ये देखो टाइगर, टाइगर तो कुछ लड़ाई करता रहता है। अबे टकले अब नहीं लड़ना आपने। टाइगर लड़ता झगड़ता रहता है यार। अच्छा इसका कोई हल निकालो यार। वो देखे ये जो छोटे बच्चे ओए यार हैं, अक्को बक्को से भी टाइगर पंगे ले रहा है। लेकिन आपको बक्को नहीं छोड़ना। टाइगर क्या बात है, फैंसी के काम देखे, 4 विकेट चढ़ गई है। इसको इसको ऊपर ना चली जाए, नीचे ले आओ इसको। ओ फिर लड़ाई शुरू, लड़ाई शुरू। क्या बात है, क्या बात है। अक्को अक्को ने अका रखा है, मुझे जलील कर रखा है यार। ये ऐसे भी कुछ करता है, सारे पेट्स को उसने जलील कर रखा है। बक्को फिर शरीफ है जी, अक्को है ना, अल्लाह माफी दे बस। अरे तेरे को कई बीमारी है जी, तो क्यों जलील करेंगे इसको घर वेले। हाँ हाँ वो टाइगर दे सिर थी, वो सब दे सिर थी, कड्डो ही ना गुसारे को। बड़ी गल है भाई, क्या मसला है, क्या मसला है मुझे बताओ। क्यों तंग क्या है? हाँ क्या कहा, बेचारे सारे सैम के खड़े हुए। ये देखो हमारे चूजे भी यार। साथ अब्दुल्ला यार क्या मसला, परदेसी वो दे ऊपर चढ़ने वो दे। तो देखें अक्को बक्को ना हमेशा मुझे तंग करती हैं, और पता नहीं क्या सराय की जी में मैं झेड़े लेने, मैं जेल होते आवा मुझे झेड़ा शुरू है, जेल आवा मुझे झेड़ा शुरू है। पता नहीं मैंने क्या भी गाड़ी खाना, हर वेले झेड़ा, हर वेले घर किट किट मची खड़ी, चिक चिक मची खड़ी। पता क्या मसला है, क्या हाल करा मैंने दा यार। साथ अब्दुल्ला खुद इनसे निपट यार। हाँ एक मसला अक्को ते को दई आवे चाट आवे मेरा तेरा बंदा में गिच्ची जा कुटे इथों पकड़ के ना, गिच्ची जा कुटे तेरी मुट्टा गिच्ची मुट्टा और भज देवे। हां पियो पानी, तमाशा बने अगले यार। साथ वाला यार इनको ना खुद वो क्या कर, मेरा बीपी हाई करा देती है यार। ये अक्को बीपी हाई करा देती है, सारे पेट्स को तंग करती है। क्या है, क्या बात है, खुद से बात ना कर कुछ ना कर। ये देख फाड़ फड़ा के गई, छोड़ यार मेरा तो हो गया दिमाग खराब। दोस्तों इस वीडियो को इधर हम बस हमारा ना हम दलील हो गए। ये आपको बक्को ना हमें तंग करती है हर वक्त, लेकिन सबसे अच्छी लगती भी है ये। क्या लगती है यार, मेरा बीपी हाई कर दी। मुझे सबसे अच्छी। चलो आपको अच्छी लगती है ना। तो दोस्तों इस व्लॉग का इधर ही एंड करते हैं। अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। मेरा बीपी हाई थी, खुश थी और हर वेले फसाद मुझे खड़े मैं वेना पे मेरा बीपी हाई कराए वे हुन ठरे वे खुश थे वे किदे हुन अपना कसूर बनाया ना हर वेले, या इना कसूर है या इना बाला का कसूर है। तमाशा ही देख।